तो किसी ने कमेंट किया था कि अपना स्टैंड चेंज कर लीजिए, पर क्या होगा इसी को मैं रिपेयर कर दूं तो फटाक से बाजार से मैं ले आया एक पट्टी और दो नट। वो नट तो थोड़ा बड़ा लगा पर मैंने सर्किट बोर्ड से छोटा नट निकाल लिया। नट मिलने के बाद मैंने पट्टी में तो छेद करने के लिए कुछ ले आया नहीं, इसीलिए मैंने कील लेकर ठुकाई शुरू कर दिया उसमें छेद करने के लिए। तो दोनों में छेद मारने के बाद भैया ऊपर आवाज लगा दे गाड़ी चार्ज हो गया, तो मैंने फटाक से गया गाड़ी देखने के लिए गाड़ी चार्ज हुआ है कि नहीं। तो गाड़ी फुल चार्ज हो गया था, इसलिए मैं गाड़ी का तार निकालने के लिए भैया कहा, तो भैया से पूछ कर तार निकाल दिया गाड़ी का। तो तार निकालने के बाद लगभग मेरा स्टैंड रेडी हो गया था। इसको नेक्स्ट वीडियो में पूरा तैयार करके दिखाएंगे। बाय बाय। तो ये दो नट बच गया है मेरा, तो इसको अगली वीडियो में किसी चीज में यूज करेंगे।